तो हेलो दोस्तों, देखिए हमारे घर में एक नई चीज़ आई है आज। तो ये फ़िलिप्स का टोस्टर मंगवाया है हमने। बेटे ने मंगवाया है, मतलब ऑनलाइन मंगवाया है क्रोमा वेबसाइट से। तो ये करीब करीब 1900 रुपये का पड़ा है और 2 साल की वारंटी है। ये देखिए, इस पर कैप भी लगा है, ढक्कन, जिससे गंदा वंदा ना हो। और ये देखिए, ये ऊपर तार निकल आते हैं अगर आपको बंद सेकना हो। और ये इधर से, ये देखिए इधर, ये देखिए इधर है। ये पुश मतलब करेंगे तो ये ब्रेड अंदर जाएगी, मतलब बाहर निकल आएगी अंदर जाने के लिए। अभी हमने यूज़ नहीं किया, कल से यूज़ करेंगे। ये देखिए, इस डिब्बे में आया था ये क्रोमा वेबसाइट से। तो मेरे पास टोस्टर था, लेकिन दूसरी तरह का था। वो जो चपटे वाले नहीं होते हैं, वो वाला था, ऐसे बंद करने वाला ढक्कन, वो वाला था। ये वाला नहीं था। तो भैया ने कहा मम्मी मंगवा लो, हमने कहा मंगवा लो। तो फिर उसने ये मंगवाया है। करीब करीब 1900-2000 का लगभग पड़ा है। बहुत ही बढ़िया चीज़ है और रिव्यू भी बहुत अच्छे हैं इसके। ये देखिए, ये भैया ने कहा मम्मी दिवाली में मंगवा लें, हमने कहा मंगवा लो भाई, तुम्हारा मन है तो मंगवा लो। वैसे मेरे पास टोस्टर था पहले से, लेकिन वो दूसरे टाइप का था, इस तरह का नहीं था। आशा है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।